बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो का टॉपिक मिसफायर और बैकफायर है। मिसफायर और बैकफायर में क्या फ़र्क है? बहुत से लोग मिसफायर और बैकफायर को एक ही कंडीशन समझते हैं, तो आज हम जानेंगे कि इन दोनों में क्या डिफरेंस है। मिसफायर और बैकफायर इंजन में क्यों और कब होते हैं और इनकी क्या वजूहात होती हैं, ये सब डिस्कस करेंगे आज की इस वीडियो में। तो आइए शुरू करते हैं। पहले मिसफायर को डिस्कस करते हैं। तो इंजन में एयर और फ्यूल कंप्रेस होता है, फिर इग्निशन यानी स्पार्क प्लग स्पार्क निकालकर इस एयर फ्यूल मिक्सचर को जला देता है। तो अगर किसी भी वजह से ये एयर फ्यूल मिक्सचर ना जले तो इस कंडीशन को मिसफायर कहते हैं, यानी जो फायर होना था सिलेंडर में वो मिस हो गया है, तो इसे मिसफायर का नाम दिया जाता है। तो अब जानते हैं कि मिसफायर की क्या क्या वजूहात होती हैं। नंबर 1, इग्निशन सिस्टम प्रॉब्लम। इग्निशन सिस्टम मिसफायर की सबसे बड़ी वजह है, क्योंकि अगर स्पार्क प्लग से स्पार्क निकलेगा ही नहीं और सिलेंडर में फायर होगा ही नहीं तो मिसफायर का मसला आएगा। नंबर 2, एयर एंड फ्यूल डिलीवरी प्रॉब्लम। अगर इंजन में एयर या फ्यूल इन दोनों में से कोई भी एक चीज प्रॉपर इंजन कंबक्शन चैम्बर में नहीं पहुंचेगी तो भी मिसफायर होगा। नंबर 3, इमिशन इक्विपमेंट प्रॉब्लम। जिन गाड़ियों में पीसीवी वाल या ईजीआर वाल दिया जाता है, उन गाड़ियों में इन वाल के ओपन स्टक होने पर एयर फ्यूल रेशियो डिस्टर्ब हो जाती है और मिसफायर का मसला आता है। और नंबर 5 पर है केम सेंसर, क्रैंक सेंसर, पीसीएम और इलेक्ट्रिकल सर्किट की वजह से मिसफायर का मसला आता है, जो कि फ्यूल और इग्निशन टाइमिंग को एडजस्ट करते हैं। अब बात करते हैं कि बैकफायर क्या होता है और किन वजूहात की बिना पर होता है। तो बैकफायर जैसे कि नाम से मालूम होता है कि पीछे की जारे फायर होना। बेसिकली बैकफायर तब होता है जब इंजन में जो फ्यूल है वो पूरी तरह जब नहीं जल पाता, तो ये ना जला हुआ फ्यूल जब एग्जॉस्ट पाइप में जाता है तो एग्जॉस्ट पाइप में हीट होने की वजह से ये ना जला हुआ फ्यूल एग्जॉस्ट पाइप में जल जाता है और बैकफायर होता है। बैकफायर होने पर एग्जॉस्ट पाइप से फायर होने की आवाज और अक्सर आग निकलती हुई नजर आती है। इसी तरह ये आग अक्सर इंजन इनटेक की जानिब से निकलती नजर आती है। तो इस कंडीशन में जो ना जला हुआ फ्यूल है वो इनटेक वाली साइड पर जमा होता रहता है रॉन्ग वाल टाइमिंग की वजह से। तो बैकफायर होता क्यों है ये जान लेते हैं। नंबर 1, रनिंग टू रिच। जब इंजन में रिच मिक्सचर यानी जो एयर और फ्यूल का तनासुब है, तो फ्यूल अगर अपने मिकदार से ज्यादा जाएगा तो ये फ्यूल पूरी तरह नहीं जल पाएगा और बचा हुआ फ्यूल एग्जॉस्ट पाइप में जाएगा और वहां जाकर जल जाएगा, जिसे हम बैकफायर कहते हैं। नंबर 2, इंजन टाइमिंग इज इनकरेक्ट। इंजन वाल टाइमिंग का सही ना होना एक बड़ी वजह है बैकफायर की। इस कंडीशन में जो फ्यूल है वो इनटेक या एग्जॉस्ट वाल के रास्ते कंप्रेशन स्ट्रोक में लीक हो जाता है और बैकफायर की वजह बनता है। नंबर 3, कार्बन ऑन स्पार्क प्लग। स्पार्क प्लग पर कार्बन आने की वजह से स्पार्क पूरा नहीं निकल पाएगा और फ्यूल पूरा नहीं जलेगा, जो कि बाद में बैकफायर की वजह बनेगा। तो ये था इंजन मिसफायर और बैकफायर में मेजर डिफरेंस और उनकी वजूहात। उम्मीद है कि आज की वीडियो में कुछ नया जानने को मिला होगा। वीडियो पसंद आने की सूरत में लाइक जरूर कीजिएगा। इसी तरह गाड़ी से मुताल्लिक किसी और टॉपिक पर वीडियो देखना चाहते हैं तो कमेंट करके जरूर सजेस्ट कीजिएगा। मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।